बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायद ऑटो इस्लामाबाद से आज की ये वीडियो है सुजुकी आल्टो 12 मॉडल जापानी गाड़ी की। गाड़ी में जो फॉल्ट है, गाड़ी को जब सुबह स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी में एक तो मिसिंग आ जाती है, स्टार्ट नहीं होती, लंबे सफ़र पे स्टार्ट होती है, उसके बाद गाड़ी में मिसिंग आती है और थोड़ी सी गाड़ी एक्सीलेटर बाद में लेती है, देर से लेती है। आरपीएम गाड़ी, ठंडी गाड़ी अप डाउन करती है। ये चीज़ें पहले से बताई जाती हैं कि इसमें कुछ चीज़ें जो होती हैं कि बंदे के जहन में होनी चाहिए कि फॉल्ट किस तरफ जा रहा है। जिस वक्त गाड़ी को सुबह स्टार्ट किया जाता है तो ठंडी गाड़ी एक्सीलेटर उस तरह नहीं लेती जिस तरह लेना चाहिए, लेकिन जब गाड़ी थोड़ी सी गर्म हो जाए तो फिर एक्सीलेटर लेती है और चेक इंजन लाइट बाज़ औक़ात चेक इंजन लाइट शो करती है और फिर गाड़ी चेक इंजन लाइट बंद कर लेती है। जो ही चेक इंजन लाइट का मसला इसमें आ जाए तो ऑटोमेटिकली हमें स्कैनर गाड़ी को लगाना पड़ता है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल फॉल्ट आ जाता है। और चेक इंजन लाइट जब भी किसी गाड़ी में ऑन होकर बंद होती है तो वहाँ पे जो भी वो चीज़ होती है कि बास टाइम वो काम करती है और बास टाइम नहीं करती, उसका जो कोड होता है वो स्टोरेज में आ जाता है कि गाड़ी उस कोड को ECM उस कोड को स्टोर कर देता है। तो सबसे पहले मैंने इसको जब स्कैनर लगाता हूँ तो ये स्कैनर में जो कोड देती है वो देती है P0301 सिलेंडर 1 मिस फायर। इसमें सिलेंडर 1 मिस फायर में मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि जो हमने गाड़ी के उस पे जाना होता है, फॉल्ट पे जाना होता है कि किधर फॉल्ट हो सकता है। गाड़ी का फॉल्ट चेक करते वक्त मैंने जब इग्निशन कोयल के ग्रिप उतारे तो उसमें P0351 और P0353 के और ये कोड हैं इसमें, ये देखें उसके साथ बाकायदा इग्निशन कोयल लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन P0308 जब कोड आ जाए तो उसमें देखें मैकेनिकल उसमें आ गया इसका कि सिलेंडर 1 पे जो मिसफायर आ रही है उसमें मैकेनिकल फॉल्ट के साथ ये आ जाता है। इग्निशन कोयल मिसफायर मार देती है, या इंजेक्टर इसका मिसफायर मार देता है। तो गाड़ी में मैं जिस वक्त प्लग सबसे पहले हम खोलते हैं और प्लग को देखते हैं कि प्लग की क्या कंडीशन होती है। तो गाड़ी के ये प्लग है, ये तीनों इसके प्लग हैं। तीन प्लग के कलर में चेक करें, वाज़ेह फ़र्क आ रहा है इसमें। जो यहाँ पे इस पर 1 नंबर पे कर लें, जो 1 नंबर प्लग है उसमें देखें वो ब्लैक के आ रहा है इसमें। तो इसमें मतलब ये जो मिस फायर आ रहा है 1 नंबर प्लग इसका ब्लैक है। गाड़ी मैंने जब खोली है तो इसके 1 नंबर के टेपर जाम है। वीडियो साथ इसके बना रहा हूँ, ये देखें इसके ऊपर से हमने ये ब्रेकर खोला हुआ है, ये ब्रेकर खोला हुआ है। 1 नंबर के इनटेक के जो टेपट हैं वो इसमें जाम है, इनटेक वाले, ये वाले 2 टेपट इसमें जाम है। बाकी एग्जास्ट के टेपट ठीक हैं और टेपट ठीक है, सिर्फ इनटेक के टेपट का इसमें फॉल्ट आ रहा है। इनटेक का टेपट जब भी जाम होगा तो सुबह गाड़ी स्टार्टिंग ट्रबल करेगी। एग्जास्ट के टेपट पर स्टार्टिंग ट्रबल नहीं करती गाड़ी, उसमें पिक का ज़्यादा मसला आता है, फ्यूल का ज़्यादा मसला आता है। लेकिन इनटेक का टेपट जब जाम होगा या इनटेक का कोई वाल ख़राब होगा तो गाड़ी सुबह के टाइम में या ठंडी गाड़ी मिसिंग करेगी और आरपीएम को उस तरह कंट्रोल नहीं करेगी जिस तरह करना चाहिए। तो टेपट यहाँ से इसके लाभ निकाल के टेपट इसका बाहर आ जाता है और उसको हमने ग्लैंड करके टेपट एडजस्ट कर दिए हैं। टेपट इसका फ्री हो गया, टेपट गैस में हमने टेपट इसका पूरा कर दिया। ये सारा इसलिए खोलते वक्त वीडियो नहीं बनाते कि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। तो इन गाड़ियों के टेपट जो होते हैं वो यहाँ पे आप हेड खोले बगैर भी कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा भी मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, फिटिंग करके स्टार्ट करेंगे। चलो हाँ, ये जी फिटिंग इसकी मुकम्मल हो गई है। स्टार्ट करो गाड़ी जी। ये इस टाइम तकरीबन गाड़ी ठंडी भी है, स्टार्ट की है गाड़ी में। टायर भी है गाड़ी का, ये पकड़ने की है।
ये भी इधर और से गाड़ी मैंने स्टार्ट कर ली और साथ अब चेक कर लेते हैं कि कोई कोड दोबारा तो नहीं है गाड़ी में। ठीक है, नॉर्मल आ रहा है और गाड़ी में मिसिंग भी क्लियर है। और ये इसमें जो पार्ट था इसके टेपर जाम का था, और इन इंजनों में अक्सर टेपर जाम हो जाते हैं, सर्दियों में ज़्यादा ट्रबल ये करते हैं। ज़्यादातर ये सर्दियों में सुबह स्टार्ट नहीं होते तो अक्सर इनके टेपर जाम होते हैं। तो इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।